पहले तुम चलो जिप खोलो। पर सर मैंने नीचे अंडरवियर नहीं पहनी है। अबे बैग की जिप खोलने को बोल रहा हूँ। अच्छा सॉरी पर मेरे बैग में तो कुछ भी नहीं है, खाली एकदम। अबे जब बैग खाली तो स्कूल में लाता क्यों है? वो अपना पर्स रखने के लिए, वो पिछवाड़े में चुभता है इसलिए बैग में रखता हूँ। चलो कोई बात नहीं, अपना पर्स दिखाओ। पर सर आप मेरे पर्स को चेक मत करना। क्यों ना करूँ बे? क्योंकि मैं जब भी पर्स खोलता हूँ एक ही आवाज निकलती है। क्या? मेरे अंतरात्मा की आवाज। वो क्या चीज है? लो आप खुद ही देख लो। निकल लौड़े, पहली फुर्सत में निकल।